आसमान में जब विमान उड़ता है तो कई बार बर्ड्स उससे आकर टकरा जाते हैं। इन घटनाओं को बर्ड स्ट्राइक कहते हैं। जब चिड़िया प्लेन से टकराती है तो प्लेन के इंजन काम करना बंद कर देते हैं। हालांकि पायलट्स को ऐसे सिचुएशन में प्लेन चलाने की ट्रेनिंग पहले से होती है। ज्यादातर बर्ड स्ट्राइक तब होती हैं जब प्लेन टेक ऑफ करता है या फिर लैंड करता है। साल भर में सबसे ज्यादा स्ट्राइक जुलाई और अक्टूबर के बीच में देखी जाती हैं। 1988 में एक घटना हुई थी जिसमें कुछ कबूतर प्लेन के टेक ऑफ के समय दोनों इंजन से टकरा गए थे। इस वजह से प्लेन क्रैश हो गया था और 35 लोगों की मौत हो गई थी।